就是让你做的这个案子。الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم بعدد كل ذره الف الف مره اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم بعدد كل ذره الف الف مره اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم بعدد كل ذره الف الف مره قابل احترام بزرگوں دوستوں اکثر زبان پر یہ بات ہوتی ہے جیسے رمضان گیا تھوڑا سا ہی لگتا ہے کہ اجالے میں سے اندھیرا ہو گیا جیسے رمضان گیا تھوڑا سا بلکہ بہت سا ہی لگتا ہے کہ اجالے میں سے اندھیرا ہو گیا طبیعتوں کی اور فطرتوں کی بات ہے انہیں طبیعتوں کو اور فطرتوں کو شرع شریف میں تابع کرنا ہے اللہ سے وابستہ کرنا ہے رحمت عالم ساسم کی عشق میں رنگ روپ دینا ہے اللہ والوں سے سنا کہ ہم نے دیکھا کہ اللہ والوں کی زندگی میں رمضان اور غیر رمضان کا معمولی فرق رمضان اور غیر رمضان کا معمولی فرق وہ بھی ہونے کی وجہ سے مجبوری کی وجہ سے کہ بھائی رمضان میں روزہ فرض ہے غیر رمضان میں نہیں ہے روزے اور نہ روزے کا فرق رمضان میں قیام لیل تراویح ہے اور تراویح میں تلاوت قرآن قرآن کا سننا ہے غیر رمضان میں تراویح نہیں ہے تو فرق محسوس ہوگا یہ جو فرق ہے وہ شرح کی وجہ سے فرق محسوس اسی طریقے سے رمضان میں شب بیداری ہے پہلے رمضان میں شب بیداری ہوتی ہے لیکن تھوڑی سی کم اسی طریقے سے رمضان کے اندر میں لیلۃ القدر کی تلاش ہے غیر رمضان میں یہ دن زیادہ نہیں ہوا کرتی ہے اسی طریقے سے رمضان میں اعتکاف ہے غیر رمضان میں وہ اعتکاف کی نوعیت جو رمضان میں ایک سنت موقع کے طور پر ہے وہ نہیں ہے تو یہ اعمال کے نہ ہونے کی وجہ سے اللہ والوں کی زندگی میں کچھ تھوڑا سا فرق محسوس ہوتا تھا کہ بھائی رمضان نہیں ہے یا رمضان آ گیا ہے اور ہماری زندگی کا حال کچھ کافی لے رہا ہے یہ فرق اس سے بتایا کہ فرائض کی بھی لالے پڑھنے لگ جاتے ہیں فرائض کی بھی لالے پڑھنے لگ جاتے ہیں ایک دم انسان کی طبیعت اور دل کا رخ مسجد سے ہٹ کر غیر مسجد کی طرف عبادت سے ہٹ کر غیر عبادت کی طرف دین اور آخرت سے ہٹ کر دنیا داری کی طرف اور اسی طریقے سے اللہ کے تعلق سے ہٹ کر بازاروں کی طرف انسان کے دل کا روح سوچا گھر میں نظر آنے لگتا ہے آدمی جیسے کہ بھول گیا چلتے چلتے مسجد طرف آ رہا تھا اور اچانک اس نے روح بدل دیا یعنی روح بدلا ہوا نظر آتا ہے اس لیے اللہ والے بھائی رمضان کے جانے کے ساتھ ہی یہ تلقین کرنا شروع کرتے ہیں کہ ذرا طبیعت اور اس طریقے سے فطرت کو اللہ کی طرف متوجہ کریں مائل رکھیں اور چلو اگر اللہ والوں جیسی ترکیب نہ بنے کہ تھوڑے سے فرق میں تو کم سے کم اتنا تو ہو کہ فرائض کا تو بہت اہتمام ہو اپنی زندگی میں فرائض کا تو یہ تلقین ہے یہ تلقین ہے اور ضروری ہے پوری امت کو ہونی چاہیے
फराइज का भी इतना इंतजाम, जैसे रमजानों की गैर रमजान फर्क नहीं पड़ना चाहिए। इसी तरीके से फितरत को और तबीयत को अल्लाह की तरफ मायल रखने के लिए कुछ अपने जिंदगी के ऐसे सुन्नत नफल मामला ऐसे मुकय्यद करें, यानी कि अंदर में कितनी इबादत करें कि फजर से लेकर ईशा तक इबादत में ही लगे रहे, नहीं कि ऐसे मुख्तसर से मामला अपने ऐसे बना के रखे, किसी से पूछ के रखे, अगर किसी के मुरीद है तो अपने शेख से पूछ के रखे, और पूछ कर इतने मामला को अपनी जिंदगी के 11 महीने अदा करे, जब आइंदा रमजान आए तो यूं लगे आखिरत की बहस में ये तो वही मेरे हमारे बंदे हैं जो हमसे हमेशा वाबस्ता रहते हैं, ये वही हमारे बंदे हैं, यानी हमारे जान पहचान वाले बंदे कहते हैं, जितना इंसान को खुशी की लहरें आती रही और खुदा को भूलता रहा, उस दबाव जिंदगी आती रही और खुदा को भूलता रहा, अचानक में पकड़ आ गई, एकदम से मस्जिद के दरवाजे को फिर गिराया, आए सजदे में रो रहे, फरिश्ते ने निदा लगाई, अल्लाह आपका बंदा रो रहा है, आपका बंदा आपकी तरफ मुतवज्जे है, कहा कि खैर मालूम से ऊपर से जवाब आता है कि क्या उसकी पहचान नहीं है, ताल्लुक पे नजर नहीं आता, पता नहीं है तो कहा से कौन आ गया वगैरह, क्या चल रहा है, जैसे हमारे दरवाजे पर कोई मेहमान आ जाए, हमारा ताल्लुक वाला हो, हमेशा फोन से रफ्तार करने वाला हो, दुआ सलाम करने वाला हो, मिलने जुलने वाला हो, तो आए तो फौरन तो पहचानने वाला भाई, जान पहचान है ये तो, आज जुनाने जानीदा भाई आ गया, जुनाने जानीदा भाई आ गया, और अगर कोई अजनबी आ गया कि जिसका कोई जिंदगी में वाबस्तगी ही नहीं थी, तो फिर हमको भी जो लगता है ना वो पहली पहचान है, कौन है वापस करो इनको, ये कौन है वापस करो इनको। अभी इस वक्त ये शव्वाल मुकर्रम का दूसरा जुमा, पहला जुमा तो औरत मस्जिद के बाद चला गया, अब खुद कितनी तबीयतों में और फितरतों में खुदा से बेरुखी देख रहे हैं, अब जिनको है इनको तो हम दावत दे रहे कि भाई ऐसी बेरुखी से अल्लाह कहीं नाराज न हो जाए, अल्लाह पाक कहीं नाराज न हो जाए, इसलिए अपनी तबीयत का रो फितरत का रो अल्लाह की तरफ हम बढ़ाए रखें, और बड़ी इबादत उसे नहीं तो छोटे छोटे मामूलात, छोटे छोटे मामूलात है, तिलावत कुरान है, सखावत है, सुबह शाम की तस्बीहात है, इसी तरीके से बात औरात तो बचाई है, तो 24 घंटे में एक मतलब या दो मतलब 5 मिनट से बढ़कर के लगी दुआ का इहतमाम है, 5 मिनट से भी आगे बढ़ कर दुआ का इहतमाम, मुनाजात अल्लाह से बातचीत कि अल्लाह क्या करम है तेरा, और तू कितना नई नियामत वाला है, आपने कैसी रफ्तार ने ऐसी हमको नियामत दी, अभी इस रफ्तार में अगर हमारी थोड़ी बहुत भी कुर्बत आपसे हुई हो कि अल्लाह हमारी कुर्बत भला न हो जाए, ये हमारी कुर्बत खत्म न हो जाए, आपका तकरूब मिला हो, आपकी दोस्ती मिली हो, आपके नबी का दामन मिला हो, तो हमारे हाथ से ये निकल न जाए, ये अल्लाह ये उबार महीना तो तौबा का महीना था, मगफिरत का महीना था, यानी दुआ का इंतजाम कर तौबा का महीना था, अगर हमारी तौबा इस रमजान में आपको पसंद पड़ गई और आपने हमें अमाल को जन्म दिए हुए बच्चे के मालिक बना दिया है, तो ऐ अल्लाह हम आजीजी करते हैं, मिन्नत और सिफारिश करते हैं, हम तो लायक नहीं है, लेकिन आपका फजल फरमा कर इस तौबा को टकाए रखना, इस तौबा को बनाए रखना, इस तौबा पर हमको जमाए रखना, इस तौबा के ऊपर हमको जमाए रखना, या अल्लाह अल्लाह वालों का दिलों का रुझान, दिलों का रूह, फितरत अंदर की कैसी बनी हुई, सजी हुई, मंजी हुई, और इसी तरीके से किस तरीके से अल्लाह पाक ने इनको सजा के रखा था। वाकया तो अल्लाह वालों के लाखों करोड़ों हैं, लेकिन मशहूर मारूफ विलायत के आला दर्जे पर पहुंचे हुए हजरत इब्राहिम ने अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, नाम सुना होगा, एक किताब है, इतनी पूरी दास्तान उसमें अभियान में नाम में लिखी हुई है, हर जुमा को अगर यहाँ पढ़ो ना लोग शौक यानी सुनने के लिए आ रहे, किस तरीके से अजीब व गरीब दास्तान है, मैंने एक शहर में पढ़ी थी, या अल्लाह मजमा झूम झूम कर आ रहा था, तो हजरत इब्राहिम ने अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने बल्क की हुकूमत को ठोकर मार दी, बाप की तरफ से जो बल्क की हुकूमत मिली थी उसको ठोकर मार दी, ठोकर यानी अजीब ठोकर, जब वो ठोकर मार कर दरिया के किनारे जंगल में बैठे हुए थे, तो
दरबारी लोग आए और बोलने लगे, अरे सुल्तान ये क्या हाल आपका बना हुआ है, ये क्या हाल आपका बना हुआ है, इतनी बड़ी हुकूमत को ठोकर मार के आप इस तरीके से गोदड़ी पर बैठे हैं और ये सुई धागे लेकर आप अपने कपड़े सी रहे, सुई और धागा लेकर आप अपने कपड़े सी रहे। थोड़ी देर के लिए उनकी तरफ देखा, देखने बाद कहा कि हुकूमत बल्कि की हुकूमत, उस सुई में से धागा निकाला और उस सुई को दरिया में फेंका। तब हैरान रह गई थोड़ी देर के लिए, क्या किया, दरिया में फेंका। थोड़ी देर के बाद हुक्म लगाया तो तमाम दरिया की मछलियां उस सुई को लेकर किनारे पर आ गई। अपने दरबारी लोगों को कहा कि हुकूमत इसका नाम है कि हुकूमत कलकत्ती सल्तनत के उस कोठे में बैठने बैठ उसका नाम है, हुकूमत इसका नाम है कि हुकूमत उसका नाम है, हुकूमत को आज सदे सदे पर मछली मछली पर कीड़े मकोड़ों पर परिंदों पर आसमानों पर जमीनों पर लेकर मैं बैठा हूँ। मेरी हुकूमत का अगर तुमको पता चल जाए तो तुम भी बल्कि से यहाँ हिजरत करके आ जाओ, मेरी हुकूमत का अगर तुमको पता चल जाए तो तुम बल्कि से हिजरत करके तुम सीधे सीधे यहाँ पर आ जाओ और ये गुदड़ी पर बैठने को अपनी सहादत समझने लगोगे। एक अल्लाह उनका कोई उनके पास आए, अगर दुआएं कबूल नहीं होती तो देखो इनका रूप, इनमें दिल का रूप फितरत और तबीयत का रूप बताने के लिए वाकियात में अल्लाह से कर रहा हूँ। अगर दुआएं कबूल नहीं होती, मुस्कुराए और मुस्कुराने के बाद में फरमाया, अरे मेरे बेटे आप अल्लाह को महबूब मानते हो लेकिन उसकी इबादत का हक अदा नहीं करते, आप रसूलुल्लाह को रसूल मानते हो और कुरान को अल्लाह का कलाम मानते हो लेकिन उसकी इताअत नहीं करते, दुआ कबूल न होने की वजूहत बयान कर रहे हैं। दुआ कबूल न होने की वजूहत कि नबी को अल्लाह का रसूल नबी मानते हो और कुरान अल्लाह की किताब मानते हो लेकिन उसका तुम इताअत नहीं करते, आप जन्नत और जहन्नम को मानते हो लेकिन जन्नत में जाने के और जहन्नम से बचने के कोई असबाब आपकी जिंदगियों में नहीं अपनाते हो, जन्नत में जाने के और जहन्नम से बचने के कोई असबाब आमाल आप अपनी जिंदगी में नहीं अपनाते, आप अल्लाह की नियामतों को एकदम यानी उचक उचक कर खाते हो और गिर गिर कर खाते हो लेकिन खुदा की नियामतों का आप शुक्र अदा नहीं करते, इससे दुआएं कबूल होगी। आप अपने गुयूब का ढेर सबके बालों से लेकर पैर के नाम तक ऐबों में एकदम आप जो है ना दर बदर हो लेकिन अपने गुयूब को छोड़कर लोगों के ऐब जो ही में लगे पड़े हुए हो, वो क्या कर रहा है, उसमें क्या है, उसमें बनाने में कमी क्या है, लोगों की ऐब जो ही में पड़े हुए हो तो आपकी दुआएं कैसे कबूल होगी, आपकी दुआएं कैसे कबूल होगी। मौत आपके सरों पर है और आपने अपने अजीज रिश्तेदारों को कब्र में अपने हाथों से दफन किया है लेकिन आखिरत की तैयारी का एक बाल के बराबर मात्रा में फिक्र नहीं है और दुनिया कभी के जज्बात में पड़े हुए हो, कैसी कैसी नसीहतें की अपने मुरीद को, कैसी नसीहतें की है और ये कितनी सोने की लकीर से लिखने की काबिल है कि नहीं। एक तबीयत का रुझान, एक मतलब एक मुरीद 10,000 दिरहम लेकर उनकी खिदमत में आया, हजरत कबूल फरमा लो बंदे की शहादत, हजरत कबूल फरमा लो तो बंदे की शहादत, साफ इनकार कर दिया और माजरत कर दी और यूं कहा इन 10,000 दिरहम को लेकर अल्लाह के दरबार में फकीरों की और औलिया के रिश्ते में मेरा जो नाम है उस फहरिस्त में अपने नाम को मिटाना नहीं चाहता, उस फहरिस्त में से फकीरों की फहरिस्त में से अपने नाम को मिटाना नहीं चाहता। इन अल्लाहों की बातों को इनकी जिंदगियों को खाली ऐसे थोड़ा सा बयानों में भी सुनेंगे ना दिल में एक वाकई झटका पैदा होगा कि अल्लाह क्या कमाल कर दिया, बल्कि की हुकूमत को ठोकर मारने के बाद दिल की कैफियत और तबीयत का रुझान क्या बना के जिंदगी गुजार रहे हैं और गुदड़ी पर बैठ कर दुनिया से बिल्कुल हट करके अपने आप को किस तरीके से सजाया है। एक मतलब उनके कुछ मुरीद आए कहा कि हजरत आपकी कितनी अच्छी लजीज बातें होती है, हम नसीहत के लिए आए, कहा कि मुझे चार कामों से फुर्सत नहीं है, मुझे चार कामों से फुर्सत नहीं है, मुझे चार कामों से फुर्सत नहीं है, अजल में जिस वक्त अहद दिया गया अलस्त मेरे बेगुम का तो उस वक्त उसने कबूल किया काल उगड़ा और उसने रद्द कर दिया, अल्लाह ने दोनों जमातों को अलग किया और ऐलान किया कि इसमें से एक जमात कबूल करने वाली
जन्नती है और एक नमाज रद्द करने वाली जहन्नमी है, तो लगी हुई है इब्राहिम बल्ब की हुकूमत को लाश मारने के बाद, तो जहन्नमी लोगों की फहरिस्त में है, ये जन्नती लोगों की फहरिस्त में है। पता चल जाए तो मैं उसको नसीहत करने के लिए इस्लाम में लगा हुआ हूँ, फिक्र में लगा हुआ हूँ कि जहन्नमी की फहरिस्त में से निकल कर जन्नतियों की फहरिस्त में कैसे मैं आ जाऊँ, कैसे मैं आ जाऊँ। दूसरा काम इन्होंने यूँ फरमाया कि जिस वक्त इंसान को अल्लाह ने जन्म दिया और माँ के पेट में जब इसका गोश्त का लोचा बना, तो आसमान से फरिश्ते ने, यहाँ से फरिश्ते ने अल्लाह के दरबार में पूछा, ऐ अल्लाह इसको सही लोगों की फहरिस्त में रखो या नेक वक्त लोगों की, सही लोगों की फहरिस्त में रखो या बदवक्त लोगों की फहरिस्त में रखो, तो आसमान से जो जवाब आता है उस मुताबिक उसका उसकी किस्मत को बनाया जाता है माँ के पेट के अंदर में। ये इब्राहिम फिक्र में है, चोट लगी हुई है, सआदतमंद लोगों में मेरा नाम होगा या बदबख्त लोगों में मेरा नाम होगा। इसलिए इस काम में लगा हुआ हो कि जिस वक्त मौत का फरिश्ता रूह कब्ज करने के लिए आता है, मौत का फरिश्ता रूह कब्ज करने के लिए आता है, तो उस वक्त फरिश्ता पूछता है अल्लाह से, अल्लाह रूह निकालने के बाद मुसलमानों में दाखिल करो या काफिरों में इस रूह को ले जाओ, काफिरों के मजमा में ले जाओ या मुसलमानों के मजमा में ले जाओ। इस इब्राहिम अल्लाह के बंदे को ये चोट लगी हुई है कि रूह निकलने के बाद मुसलमानों की फहरिस्त में जाएगी या काफिरों की फहरिस्त में जाएगी। इज़्ज़त और तबीयत क्या सजाई और क्या बनाई। चौथी इस काम में लगा हो कल कयामत के मैदान में ऐलान देने वाला ऐलान देगा, वमतातुल यौम अय्युहल मुजरिमून, वमतातुल यौम अय्युहल मुजरिमून, वमतातुल यौम अय्युहल मुजरिमून, ऐ नाफरमान मुजरिमों आज फरमानबरदार से अलग हो जाओ। इस इब्राहिम का शुमार नाफरमानों में होगा कि फरमानबरदारों की फहरिस्त में होगा या उन जमात में शामिल होने दिया जाएगा या नाफरमानों की जमात के अंदर दे दिया जाएगा। ये चोट दिल में लगी हुई है, क्या करूं, इससे फुर्सत मिले तो मैं तुमको नसीहत करने के लिए बैठू, इससे फुर्सत मिले तो मैं तुमको नसीहत करने के लिए बैठू। मेरे भाइयों अभी भी बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी बातें हैं। एक अल्लाह से बात कितने ऐसे कर दो, एक मुरीद आएंगे और ये कहा कि हजरत तहज्जुद में आंख नहीं खुलती, हजरत इलाज बताया थे आप सबको, मुझे भी तहज्जुद की पक्की नियत कर लेनी चाहिए, तो तहज्जुद में हजरत आंख नहीं खुलती। इन्होंने फरमाया बेटा गुनाह छोड़ दो, इसलिए कि तहज्जुद ये अल्लाह की तरफ से एकदम बड़ा शर्फ है इंसान के लिए, एकदम बड़ा शर्फ है इंसान के लिए, इज्जत है इंसान के लिए, और अल्लाह पाक अपने गुनहगारों को अपने नाफरमानों को शर्फ से नवाजना नहीं चाहते। दिन भर के गुनाह छोड़ दो, रात को आप फरिश्ता आकर तुमको उठाएगा और भूल जाएगी, तहज्जुद नसीब हो जाएगी। ये तबीयत माइल व गरम, माइल व करीम, माइल व मुनीम, माइल व रब्बुल आलमीन, यानी कि तबीयतों में ये मिलान था। इसी वक्त शुक्रान मुकरम के दूसरे जुमे में आप अल्लाह से फराइज को मजबूत को कर लो, मस्जिदों में अजान से पहले अदा सीखो, और इसी तरीके से मेरे भाइयों कुछ ऐसे मामूलात ऐसे और दुआओं का इहतमाम, तिलावत कुरान, थोड़ी बहुत सखावत, ये कुछ मामूलात और आमाल सालेह अपनी जिंदगी में बनाए रखें, ताकि आइंदा रमजान आ जाए तो मैं अजनबी लोगों में न हो बल्कि अल्लाह के यारों में, फिर वो रमजान मुझे और आपको नसीब हो जाए। अल्लाह हम सबको नेकोकार बनावे और नेकोकारी की जिंदगी नसीब फरमावे।